तो दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, विनती है कि यह चैनल आप ही का है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस करें। दोस्तों, ठंड के मौसम में सर्दी, खांसी होना आम बात है। लेकिन जब खांसी की समस्या बढ़ जाती है तो रात को सोते समय नींद में सांस लेने में भी तकलीफ महसूस होने लगती है। इसलिए खांसी की समस्या को गंभीरता से लेना चाहिए और शुरुआत में ही इसके उपचार पर ध्यान देना करना चाहिए। नंबर 1, खांसी से राहत पाने में शहद आपके लिए मददगार है। यदि आप 1 चम्मच शहद दिन में 3 बार लें, तो आपको खांसी में काफी राहत मिलेगी। नंबर 2, गुनगुने पानी पीना भी खांसी में काफी कारगर है। गुनगुना पानी पीने से गले को आराम तो मिलता ही है, साथ ही गले की खराश भी दूर होती है। नंबर 3, मुलेठी की चाय भी खांसी में फायदेमंद है। मुलेठी की चाय श्वसन तंत्र के लिए काफी लाभदायक है, साथ ही इससे गले की सूजन भी कम होती है और गले को आराम मिलता है। नंबर 4, दूध के साथ हल्दी मिलाकर पीने से भी खांसी की समस्या में आराम मिलता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो खांसी की समस्या से लड़ने में सहायक होते हैं। इसलिए गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिलाकर पीने से खांसी की समस्या में लाभ होता है। नंबर 5, खांसी के दौरान गले में खराश और सूजन होना आम बात है। इससे निजात पाने के लिए आप पानी को गुनगुना उबाल लें और उसमें नमक डालकर उस पानी के गरारे करें। दिन भर में ऐसा 4-5 बार करने से खांसी की समस्या में काफी आराम मिलेगा। और दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक ज़रूर करें और हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि चैनल के वीडियो की लेटेस्ट अपडेट पाते रहे और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो पूरा देखने के लिए शुक्रिया। आपका दिन शुभ रहे।